14 फरवरी काउ हग डे। लाइफ में सबके पास एक चीज कॉमन है, स्ट्रेस, एंजाइटी, तनाव। इसे कम करने के लिए वेस्ट में एक थेरेपी फेमस है, काउ हग थेरेपी, जहां आपको 1 घंटे काउ को कडल करके बैठना होता है, जिससे हमारा बॉडी एक हार्मोन ऑक्सीटोसिन केमिकल रिलीज करता है, विच इज एसोसिएटेड विथ बॉन्डिंग, लव, हैप्पीनेस एंड लेस स्ट्रेस। यही सेम हमारे प्रभु श्री कृष्ण हजारों सालों से हमें बताते आ रहे हैं, पर जब तक वेस्ट वाले ये ना करे तब तक हम कैसे कर सकते हैं, गुलाम जो ठहरे। ये बात हमेशा याद रखना कि सनातन हमेशा समय से आगे है, साइंस से आगे है, बस जरूरत है तो सिर्फ हमें उसे समझने की। और हाँ, अगर सनातन विरोधी हो तो वीडियो को शेयर बिल्कुल मत करना। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, जय हिंद।